औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम हमारी भैनों ते माटलो, मैं उम्मीद करना ठीक ठाक हो तो है खैरियत नाल हो तो मैं सोना मेज़बान मोहम्मद सुफियान शाबान। हमारा यूट्यूब चैनल है एम सफियान ऑफिशियल ने नाम पर लाइक करो सब्सक्राइब करो। बाकी ये तक किसी ने बाला नहीं कहला तो ये दाढ़ी शाड़ी नहीं आई गई हैं इधर दुकान पर, तो बाकी बाल कटाने वो भी तुम दसने। चेक कर सकते हैं इंटरनेशनल हेयर कटिंग पर आए गए हैं। बाकी सोने उन्होंने भी गल कराए अज शहजाद साहब नाल चेक कर सकते हैं जी। हम बाल कटन लगे बाकी इस वेला हालत तक बाला नहीं चलते थोड़ी देर बाद चेक कराए। चेक कर सकते हैं जी खाली खाते रही है बाल शल कटन गए। चेक कर सकते हैं इधर लोग पसंद आएगी है। बाकी इंटरनेशनल हेयर कटिंग है बस ये दसिया अच्छो इतों बाल कटो तो अच्छे बाल कटने ने इन्हें दुकान है 12वां रोड पर रहने छत्ता ने हालत चेक कर सकते हो कितनी गंदी है। उन्हें कराया नाल ही बिल्कुल नेक्स्ट डोर बाड़ा रखे इन्हें वक्ती टाइम इन्हें मंझियां खोली खड़ियां डैमे का इन्हें 20-25 मंझियां रखियां दुध शुद्ध भी बेचने नाल ही इन्होंने कोठी है पत्थर खाना खानियां भी चेक कर सकते खानियां सारी बाजारी चहल पहल शुरू हो गई है। कितनी खूबसूरत मंजर है जी चकसारी बाजार में। ओला ट्रक आए रहे जी तक कितना ओवरलोड किया एवं तो नहीं पाकिस्तानी मशहूर कितनी आवाम भी नाल फबा है तकी सकने आई मच की तारा त्रोड़ती तो जान छोटी है क्या कर सकने ये डंडे नाल तारा लाई गए ने क्या कर सकते ये कितना लोड होया इसने बस चकसवारी बाजार ही आई है रोड आई ब्लॉक करसी बाजार